चलो सुनते हैं इसकी साउंड। सो हे गाइस, वेलकम टू द न्यू एपिसोड। और आज की वीडियो में हम लोग एक टेस्ट करने वाले हैं साउंड का, RM5V3 का। सो बेसिकली हमारे पास है एक SC का प्रोजेक्टर एंड सेकंड है एक हमारा एक्रोपोविक। सो दोनों ही हम लोगों ने एग्जॉस्ट को लगा के टेस्ट करने वाले हैं। अब तक की जो मैंने टेस्ट करा है उसमें एक्रोपोविक की साउंड जो है वो काफ़ी अच्छी है, बट इसकी जो साउंड है उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। वो मैं इसी वीडियो में दिखाऊंगा, बिकॉज उसकी जो साउंड है ना यार, मतलब इसकी ज़बरदस्त साउंड है। सो चलो इसको टेस्ट करते हैं और मैं आपको बता दूंगा दोनों में से कौन सा बेस्ट रहेगा और कौन सा लीगल रहेगा, कौन सा लीगल नहीं रहेगा। एंड बैंड पाइप भी इसमें लगा रखा है हम लोगों ने, सो मैं प्राइस भी आप लोगों को बता दूंगा इसमें। एंड अगर आपको इसको लीगल करना है तो उसका भी तरीका बता दूंगा। इसमें DP कलर लगा सकते हो, सारी चीज़ें दिखाऊंगा आपको। तो चलो पहले इसको दिखाया तो आप लोगों को ओवरऑल कैसे लगा रखे है मैंने। तो ये जो है ये एक्रोपोविक का है और प्रॉपर हम लोगों ने बैंड पाइप लगवा रखा है। सो इसकी जो कॉस्ट है ना वो आपको मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। अभी आपको ना इसकी मैं साउंड सुनवाता हूँ, इसकी साउंड कितनी अच्छी है। करते हैं इसका साउंड टेस्ट। पहले गियर पे करते हैं। खतरनाक साउंड है, चलो चलाते हैं। ओहो भाई साहब, काफ़ी लाउड है ये तो। ये पक्का मैं पुलिस वालों से पकड़ाएगी भाई। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतनी तेज़ इसकी साउंड हो जाएगी। जल्दी से मोड़ता हूँ। हो भाई, साउंड तो ज़बरदस्त है इसकी। सो मैं इसकी बात कर रहा था, देख रहे हो भाई क्या कमाल की साउंड दे रही है ये। लेकिन इसमें हम लोगों ने ना अभी DP कलर नहीं लगा रखा, जिस वजह से काफ़ी लाउड हो रही है। अगर हम लोग DP कलर लगा देते हैं तो इसकी ना बस बेस रह जाएगी, साउंड बिल्कुल कम हो जाएगी। लेकिन अगर ये लगा तो मैं भी बता रहा हूँ ये लीगल है, इसको आप लगाओगे चलान कटेगा 100%। सो चलो अब हम लोग दूसरा SC का प्रोजेक्टर लगाते हैं और देखते हैं इसकी साउंड क्या आती है। सो भाई बेसिकली ये काम ना हमारे बोब भाई कर सकते हैं, हमें कहीं मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पैसे बचवा देते हैं। तो देखो कुछ इस तरह से निकलेगा ये। भाई गर्म तो नहीं हो रहा है? थोड़ा बहुत निकालो। ये क्या पूरा निकलेगा ना? ये भी निकलेगा? ये तो गर्म है भाई, ट्राई करूंगा। ओह शिट, बहुत गर्म है भाई, निकालो इसे। तो देखो भाई हम निकालना चाहते हैं उसको, बट ये हाथ में आ गया हमारे। इसको निकालने की कोशिश करें, निकल गया। निकालो, ट्राई करो थोड़ा सा आराम से, बस। अब भाई ये तो काला हो गया पूरा, कार्बन है। हाँ, तो भाई इसको करते टाटा बाय बाय अभी के लिए। इसको लगाते वापस इसी में। तो भाई चलो इसको फिट करते जल्दी से। और इसकी जो साउंड आने वाली है ना भाई, मैं बता रहा हूँ आपको, ऐसी साउंड होगी ना, मतलब मजा उठा देगी ये तो साउंड। इसके साउंड ज़्यादा तेज है ना? ये बहुत ज़्यादा लाउड है। अब देखते हैं कितनी लाउड होती है, तो अब वीडियो में पता लगेगा। ये एग्जॉस्ट लगा के जो चलाएगा ना, हाँ, उसका 100% नहीं है चलाना, 1000%। तो मैं तो वीडियो में पहले बताता चल रहा हूँ आप लोगों को भाई, चलान तो दोनों उसमें है, बट DP कलर लगा लोगे तो थोड़ा बच जाओगे। शौक के लिए करते हैं, शौक के लिए बस बेसिकली है। चलो भाई करते हैं पेस्ट टाइट इसके और दिखाता हूँ इसकी क्या साउंड आने वाली है। सुनते हैं इसकी साउंड। सो चलो स्टार्ट तो हम लोगों ने कर ली। इसका ना मुझे अच्छी चीज़ क्या लगती है इस वाले SC प्रोजेक्टर की, इसमें बेस बड़ा प्यारा है। उसमें इतना नहीं है लेकिन इसमें बहुत प्यारा है। चलो बजा के देखते हैं।
अद्भुत। इतना सही बेस आएगा V3 में, सिंगल सिलेंडर में मुझे पता नहीं था। अब भगाते हैं, चलो इसको। अमेजिंग भाई। अमेजिंग। बट मैं सिर्फ ये ना वीडियो के लिए कर रहा हूँ भाई। मैं इसको ना कभी रोड पे लेके चल नहीं सकता ऐसे, मुझे डर लग रहा है अभी। अगर इसे रोड पे लेके चलूँगा ना 100% चालान कटेगा मेरा। वो भाई बहुत खतरनाक आवाज़ है, तुम्हारी कसम डरा रही है आवाज़। तो भाई इसका जो प्राइस है वो वैसे बैंड पाइप के साथ 7,000 रुपये का है, और ये एक्रोपोविक की फर्स्ट कॉपी है, ठीक है। बट हम लोगों ने करोल बाग में डिस्काउंट लगवा के ये 4,000 रुपये में हमें बैंड पाइप के साथ पड़ गया था। तो इसमें हम लोग डीपी कलर जो है वो जब भी हम लोग इसे यूज़ करते हैं डीपी कलर लगा लेते हैं, अदरवाइज इसको हम उतार के रख देते हैं। भाई ये पता क्या है, ये अगर किसी के कान में दर्द करना ना तो नहीं हो तो उसके घर के जाके भाई, लेकिन लिटरली भाई डर लग रहा है इसे चलाने पे। इसको आज ही हटा देंगे हम लोग। अभी हटा देंगे, ये लगा देंगे, उस पर डिब्बी कलर लग जाएगा, है ना। ये लीगल है, बट इसमें डिब्बी कलर लगेगा तो हो जाएगा ना लीगल। वैसे भी इसकी बेस है, वैसे वो नहीं है। जैसे इसका साउंड है ना, हाँ एक्स्ट्रा लाउड है, इसका एक्स्ट्रा लाउड है, सही कह रहे हो। बैकफायर मारती है। सो चलो गाइस, बस ये छोटी सी वीडियो मैंने आपको एक जस्ट रिव्यू देने के लिए करा था। एमटी में भी देखना है तो बता दो, एमटी में भी लगा देंगे। हाँ देखो, सही बोला वो मैंने, एमटी में भी ना हम लोग ये टेस्ट करने वाले हैं। सो जिसको एमटी में चाहिए ना, एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे कर देना रिप्लाई। बाकी ये छोटी सी एक वीडियो जस्ट मैंने आपको दिखाने के लिए बनाई थी। सो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हाँ बेल आइकन को प्रेस कर देना। और जिस किसी बाइक में भी आपको ये साउंड का टेस्ट चाहिए, आप नॉलेज के लिए लेना चाह रहे हो, इन फ्यूचर आपको खुद लगाना है कभी, सो कमेंट में बता देना मुझे, उसी के ऊपर वीडियो आ जाएगी। सो चलो मिलते हैं नेक्स्ट किसी एपिसोड में।